तो फ्रेंड्स, आज हमारा कॉम्प्रा हावे का एक और नया वीडियो है। तो कॉम्प्रा हावे के अंदर हम एक और नया टॉपिक के अंदर वीडियो स्टार्ट करते हैं। कॉम्प्रा हावे के अंदर मैंने आपको मॉनिटर वगैरह बहुत कुछ मैं समझा दिया है। तो बेसिकली सभी वीडियो जो होती है पार्ट वाइज मैंने आपको समझा दी है। और कॉम्प्रा हावे का इस सीरीज़ का मतलब मैंने आपको कोर्स मैंने प्रोवाइड किया है। काफ़ी मैंने आपको डिटेल में समझाने की कोशिश की है। यहाँ पर हर वीडियो की अपनी अपनी एक मैंने पार्ट क्रिएट करके रखे हुए, इसलिए क्योंकि आप बेहतर तरीके से अच्छी तरह से समझे। और हर जो इसका केबल से लेकर सिग्नल से लेकर हर वो चीज़ मैंने आपको जितना हो सके मैंने आपको बेस्ट अच्छी तरह से समझाने की कोशिश की है। तो हर वीडियो को आप पार्ट वाइज देखोगे तो काफ़ी इजी तरीके से आप बेसिक नॉलेज के थ्रू आप यूज़ कर सकते हो, आप पढ़ सकते हो, आप उसका और अच्छी तरह से बेनिफिट आप अच्छी तरह से उठा सकते हो यहाँ पर। ओके, तो यहाँ पर मैंने पोर्ट जो हमारा मदरबोर्ड का ये वीडियो चल रहा है, मदरबोर्ड के बारे में पढ़ रहे हैं, मदरबोर्ड पोर्ट के बारे में। तो पिछले कुछ कंप्यूटर पावर पोर्ट में समझा दिया था, PS2 कीबोर्ड माउस पोर्ट समझा दिया था, USB पोर्ट समझा दिया था, पैरल पोर्ट समझा दिया था, सीरियल पोर्ट भी समझा दिया था। फिर बाद में मैंने आपको जो सीरियल पोर्ट के अंदर सीरियल अब हमारा जो स्टार्ट होने जा रहा है VGA पोर्ट के बारे में, इसकी लगभग मैं 7-8 वीडियो बनाने वाला हूँ। हर तरह की जो जितनी भी जानकारी होगी मैं आपको वन बाय वन आपको मैं समझाऊंगा VGA पोर्ट के अंदर। ओके, तो VGA पोर्ट क्या होता है, किस तरह का होता है, किस तरह से दिखाई देता है, उससे पहले आप इन 5 पोर्ट को ध्यान से देख लीजिए। पावर पोर्ट, PS2 कीबोर्ड, USB, पैरल पोर्ट और सीरियल पोर्ट को ध्यान से पढ़ ले, उसके बाद ही ये वीडियो देखिए। मदरबोर्ड के कंपोनेंट बहुत सारे अलग अलग होते हैं। यहाँ पर इसके अंदर मैं पोर्ट पढ़ा रहा हूँ। यहाँ पर अभी हमारा जो मदरबोर्ड का ही वीडियो चल रहा है, मदरबोर्ड की सीरीज चल रही है, मदरबोर्ड की टेक्नोलॉजी की ही हम पढ़ाई कर रहे हैं, जिसके अंदर पहली जो पढ़ाई हमारी है पोर्ट के बारे में हम समझ रहे हैं। ओके, तो पोर्ट मतलब पिन जो होती है वो, उसकी टेक्नोलॉजी के बारे में हम समझ रहे हैं। उसके बाद मैं पढ़ा रहूँगा कंपोनेंट, मदरबोर्ड के अंदर अलग अलग कंपोनेंट होते हैं, वो स्लॉट, आईसीज, ये कनेक्शन पिन्स, केबल, डिवाइस वगैरह समझाऊंगा। तो जितने भी हमारे VGA के अलावा अलग अलग पोर्ट्स वगैरह जो है मैंने बता कर रखे हुए कौन कौन से, ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है। तो हर वीडियो के अंदर मैंने आपको समझाया था कि किस तरह से सीरियल पोर्ट यूज़ होते थे, सीरियल पोर्ट के अंदर कौन कौन से डेटा वगैरह जो होती है, डेटा कम्युनिकेशन किस तरह से होती है। ये पिछला वीडियो देख लीजिए, क्योंकि सीरियल पोर्ट के अंदर जितनी भी यूज़ होने वाली जो चीज़ें होती थी वो मैंने आपको समझा दिया था। एक्सटर्नल डिवाइस के लिए कौन कौन से सीरियल पोर्ट यूज़ होते थे और अभी भी यूज़ हो रहे हैं यहाँ पर, क्योंकि सीरियल पोर्ट अब बहुत ही इम्पोर्टेंट हो चुका है यहाँ पर, क्योंकि इसको कंसोल पोर्ट भी बोलते हैं यहाँ पर। तो फाइल डाउनलोड वगैरह जो होती है ये सीरियल पोर्ट बहुत ही यूज़फुल होते हैं आज के टाइम के अंदर। डिबग भी यहाँ पर डिबगिंग इंटरफेस करते उसको डिबग कर सकते हो यहाँ पर। ओके, और यूजिंग मॉडेम स्टेटस GPUs वगैरह जो है आपको किस तरीके से भी यहाँ पर ये एंटर करने के लिए हमारे होते हैं यहाँ पर सीरियल पोर्ट। तो आज हमारा नया फर्स्ट वीडियो स्टार्ट होता है मदरबोर्ड की सीरीज के अंदर, मदरबोर्ड की टेक्नोलॉजी के अंदर VGA पोर्ट, VGA टेक्नोलॉजी। तो क्या है VGA किस तरह से दिखा देता है, VGA पोर्ट किस तरह से दिखा देता है, इसकी टेक्नोलॉजी कौन कौन सी है। तो चले हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कि YouTube पर मैंने कुछ और नए चेंजेस किए हैं यहाँ पर मेरे चैनल के ऊपर। तो यहाँ पर आपको यहाँ आना है और YouTube ओपन कर लेना है, या तो फिर आपके पास मोबाइल हो तो मोबाइल की एप्लीकेशन ओपन कर लेनी है। और फिर यहाँ पर लिखना है कंप्यूटर नॉलेज एंड ट्रेनर। तो ये जो एक मेरा नाम चेंज कर दिया है मेरे चैनल का, क्योंकि ये आपको बहुत ही अच्छी तरह से समझ में आए। तो पहले यहाँ पर देख सकते हो कि जैसे मैं ये एंटर करता हूँ नेम, तो मेरे सामने एक ये जो देख सकते हो कि सामने ये मेरा लोगो है चैनल का। तो जो पुराने मेरे वीडियोस है उसके लिए भी मैंने यहाँ पर जो है नेम पुराना रखा हुआ है, लेकिन अभी ये मैं पुराना नेम हटाकर देख सकते हो कि पुराने जो मेरे वीडियो से, या तो फिर आप कन्फ्यूज ना हो,
इसलिए यही मैंने रखा है, लेकिन आपको सर्च करना है इसी तरह से। ओके, तो ये एंटर करने के बाद आपको यहाँ पर अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लीजिए, और सब्सक्राइब करने के बाद आपको बेल आइकन पर क्लिक करना है, जिससे जो भी मैं नई वीडियो अपलोड करूँगा आपको पता चल जाए कि किस टॉपिक पर है। और यहाँ पर प्लेलिस्ट पर जैसे क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको बहुत सारी प्लेलिस्ट के अंदर आपको मिलेगी। ओके, बहुत सारे अलग तरह की कोर्सेज मिलेंगे। प्लस यहाँ पर आप देख सकते हो कि बेसिक नॉलेज के लिए भी आपको मिलेगी। यहाँ पर आप देख सकते हो कि बेसिक कंप्यूटर्स के लिए। तो मेन जो चीज़ें हैं यहाँ पर देख सकते हो कि कुछ मैंने पहले आपको विंडोज 7 का बेसिक आपको प्लेलिस्ट ओपन करना होगा, लेकिन मैं यहाँ पर आपको बेसिक कंप्यूटर्स के ऊपर क्लिक करके बताता हूँ। तो ये जो है यहाँ पर थोड़ी सी जानकारी बताएगी किस तरह से ड्राइवर को इंस्टॉल करना है, विंडोज 7 के अंदर कौन कौन से फीचर्स है। जो नए कंप्यूटर को सीखना चाहते हैं या फिर उनको पता ही नहीं है कि क्या है यहाँ पर इन कंप्यूटर के अंदर, कंप्यूटर के सिस्टम के अंदर 7 विंडोज है, 8 विंडो 8.1 विंडो 10, इन सभी की मैंने प्लेस बना कर रखी हुई है। प्लस मैंने यहाँ पर देख सकते हो कि यहाँ पर क्या ऑपरेटिंग सिस्टम है, किस तरह से इंस्टॉलेशन करना है, ये प्लेलिस्ट आपको मिलेगी। ओके, तो इस प्लेलिस्ट के अंदर भी आपको अलग तरह की इंफॉर्मेशन ये इम्पोर्टेंट है आपके लिए। तो ये प्लेलिस्ट चेक कीजिए, सभी वीडियो पार्ट वाइज होती है, सभी वीडियो मेरी जो होती है वो इंफॉर्मेशन वाइज होती है। पेटीएम, मिंत्रा, याहू, ट्विटर क्या होती है, ट्विटर के कौन कौन सिक्योरिटी फीचर कौन कौन से है, फेसबुक क्या है, फेसबुक के अंदर कौन कौन से फीचर्स वगैरह होते हैं यहाँ पर मैंने बताया यहाँ पर। तो यहाँ पर आपको देख सकते हो कि और भी बहुत सारे आपको बेसिक कंप्यूटर यूज़र पर क्लिक करना है, यहाँ पर बेसिक कंप्यूटर नॉलेज के ऊपर, क्योंकि ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है। और जब तक आपको कोई कंप्यूटर की नॉलेज नहीं तो आप बेसिक पे ही स्टार्ट कीजिए। ओके, तो ये इम्पोर्टेंट है आपके लिए, तो ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है। ओके, तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो जैसे कि आप देख सकते हैं कि VGA पोर्ट नॉर्मली लोग जो होते हैं वो उनको पता ही होता है कि ये पोर्ट क्या होता है, लेकिन उसकी जो डिटेल में अगर बात की जाए तो शायद ही कुछ लोगों को पता होगा। तो VGA पोर्ट का नाम VGA क्यों पड़ा था, और इसका मेन रीज़न आपको मैं बता रहा हूँ यहाँ पर। इसका पूरा नेम जो है वीडियो ग्राफिक्स एरिया, मतलब कि नाम से उसका काम का पता चलता है यहाँ पर कि ये वीडियो ग्राफिक्स के लिए काम करेगा। कनेक्टर इज स्टैंडर्ड कनेक्टर यूज्ड फॉर कंप्यूटर वीडियो आउटपुट के लिए। तो कंप्यूटर के जो वीडियो जो होती है, कंप्यूटर के जो हमारे इम्पोर्टेंट जो हमारी डिस्प्ले होती है, तो इसके लिए हम यूज़ करते हैं VGA टेक्नोलॉजी, VGA पोर्ट टेक्नोलॉजी। आपके सामने ये देख सकते हैं कि ब्लू टाइप का ये जो है ये VGA पोर्ट होता है यहाँ पर। ओके, अब ये जो क्या करता है कि हमारे मॉनिटर को दिखाने के लिए, हमारे कंप्यूटर के अंदर क्या चल रहा है, क्या होता है, मॉनिटर को चलाने के लिए, हमारा जितने भी कंप्यूटर के अंदर मॉनिटर होती है उसको चलाने के लिए VGA पोर्ट काफ़ी इम्पोर्टेंट होता है। ये काफ़ी पुराना पोर्ट है यहाँ पर। ओके, इससे पुराना जो पोर्ट था वो पैरेलल पोर्ट था, लेकिन उसमें उसके अंदर बहुत सारी दिक्कत होती थी। उसकी सिस्टम को ध्यान में देखते हुए हमने VGA पोर्ट की सिस्टम ऐड की गई, यहाँ पर एंटर की गई है हमारे कंप्यूटर इंजीनियर ने। तो VGA पोर्ट जो होती है वो काफ़ी इम्पोर्टेंट आज के टाइम के अंदर यूज़ होता है। यहाँ पर कोई भी ऐसा कंप्यूटर नहीं होगा जिसके अंदर VGA पोर्ट किसी ने देखा ना हो, आपने कहीं ना कहीं देखा होगा। हालांकि नेक्स्ट जनरेशन के जो मदरबोर्ड होती है 11, 12, ये पोर्ट आने बंद हो चुके हैं यहाँ पर, क्योंकि इसकी जगह HDMI पोर्ट ले ली है यहाँ पर। और HDMI पोर्ट इससे भी काफ़ी अच्छी तरह से हमें डिस्प्ले का आउटपुट देता है। तब की बात हम बाद में बात करेंगे। अब हम बात करते हैं VGA पोर्ट की। ये VGA पोर्ट हमारे जितने भी हमारे LCD, LED या फिर हमारे जो भी हमारे पुराने टाइप के CRT मॉनिटर होते थे, इसके अंदर कनेक्ट करने के बाद हमारा जो कंप्यूटर जो होता था वो हम मॉनिटर करते थे यहाँ पर। तो ओरिजिनल विथ द 1987 IBM कंपनी ने इसको बनाया था, वो भी PS2 सिग्नल के वर्कआउट करने के लिए साथ। एंड इट्स VGA ग्राफिक्स सिस्टम, ये ग्राफिक्स सिस्टम के ऊपर काम करता है यहाँ पर। ये बहुत ही इम्पोर्टेंट आपको समझाना चाहता हूँ यहाँ का। ओके, तो ये VGA ग्राफिक्स सिस्टम
वगैरह जैसे कि आपके सामने IBM कंपनी ने क्रिएट किया था। अब IBM कंपनी को क्रिएट करने की क्यों ज़रूरत पड़ी थी, क्योंकि जो अलग अलग मॉनिटर्स जो मार्केट में आ चुके थे, CRT टेक्नोलॉजी भी आ चुकी थी, मतलब कैथोड ट्यूब। तो हमारी मेन प्रॉब्लम यहाँ पर ये होती थी कि जो पुराने टाइप के जो हमारे जो पैरेलल पोर्ट जो थे वो काफ़ी बड़े होते थे, और बड़े होने के साथ साथ वो डैमेज भी हो जाते हैं, उसका अंदर आउटपुट भी इतना पावरफुल फास्ट नहीं मिलता था 1982 1981 के अंदर। तो IBM कंपनी ने इसका काफ़ी रिसर्च करने के बाद, इसके ऊपर काफ़ी ढूंढने के बाद ये टेक्नोलॉजी क्रिएट की कि ऐसा सिस्टम हो जो ग्राफिकली काम करे यहाँ पर। तो पुराने टाइम के अंदर ये 1987 के अंदर, 1990 के बाद, 1995 के बाद कलर कंप्यूटर वगैरह आए, लेकिन 1987 के थोड़े से ब्लैक एंड वाइट भी आने लगे। तो IBM कंपनी PS2, ध्यान से देखिए कि ये PS2 सिग्नल पर काम करते थे यहाँ पर। अभी तो थोड़े से एनालॉग सिस्टम से डिजिटल में भी काम करते हैं यहाँ पर। तो अभी तो ये एनालॉग पर ही काम करते हैं। बेसिकली इसका जो काम होता है एनालॉग सिस्टम पर ही काम करता है। मैं आपको समझाऊंगा एनालॉग सिग्नल क्या होता है। तो इसका जो काम है हमारे मॉनिटर के अंदर इसको डिस्प्ले करना। अभी अब आप देख सकते हो कि यहाँ पर मेरा माउस चल रहा है, ये ग्राफिक्स का यहाँ पर पिक्चर है, यहाँ पर VGA पोर्ट लिखा हुआ है। तो ये जो मैं देख रहा हूँ कि इस वजह से देख रहा हूँ अपने मॉनिटर के अंदर, इसी VGA पोर्ट के कारण, इसी VGA सिस्टम के कारण 15 पिन कनेक्टर वेंट ऑन बिकम यूनिक ऑन PCs। ये 15 पिनों का कनेक्टर होता है, 15 पिनों का ये पोर्ट होता है यहाँ पर। as well as many monitors project and high definition television sets। तो ऐसा नहीं कि आप कंप्यूटर के अंदर भी ये होता है, इसके अलावा दूसरे ज़्यादा आपको 1 से 4 मॉनिटर को कनेक्ट करना है एक ही कंप्यूटर के अंदर, तो भी आप कनेक्ट कर सकते हो। प्रोजेक्टर होते हैं यहाँ पर, DLC प्रोजेक्टर होते हैं, HD हाई HD क्वालिटी के प्रोजेक्टर होते हैं, इसके अंदर ही VGA पोर्ट टेक्नोलॉजी यूज़ होती है। और हाई डेफिनेशन टेलीविज़न सेट जो होते हैं, जैसे कि अगर आपने देखा गया पार्टीज वगैरह जो होती है, अलग अलग सेलिब्रिटीज होती है, जो बैकग्राउंड में जो LCD चलती है, LED चलती है, इसके अंदर भी ये VGA पोर्ट टेक्नोलॉजी यूज होती है। तो इसका पूरा नाम जो वीडियो ग्राफिक एरे है, मतलब ये जो है आउटपुट पिन होती है यहाँ पर, ये डेटा को रिसीव करने का काम नहीं करता। ये सिर्फ जितना भी हमारे मदरबोर्ड के अंदर सिग्नल बनते हैं, जो भी हमारा जो मदरबोर्ड के अंदर जो भी हमारा काम चल रहा है होता है, फाइल देखनी है, फोल्डर देखनी है, जो भी हम मूवी देखते हैं, म्यूजिक देखते हैं, यहाँ पर जो भी हमारा पिक्चर बनाते हैं, जो भी ग्राफिक्स डिज़ाइन करते हैं, ये VGA पोर्ट ही हमें बताता है। VGA पोर्ट की टेक्नोलॉजी से हमें मॉनिटर के अंदर वो डेटा रिसीव होता है यहाँ पर। तो ये जो है आउटपुट पोर्ट इसको बोलते हैं मदरबोर्ड से, और ये मॉनिटर के अंदर उसकी दूसरी पिन जाती है। पहली पिन हमारे VGA पोर्ट में लगती है, दूसरी पोर्ट हमारे मॉनिटर के अंदर लगती है। इसका मेन रीज़न यही है इंजीनियर को बनाने का कि बेहतर से बेहतर ग्राफिक्स इसको दिखाई दे, क्योंकि पैरेलल पोर्ट के अंदर इतना पॉसिबल नहीं था। पैरेलल पोर्ट टेक्नोलॉजी के अंदर प्रॉब्लम होती थी क्योंकि उतना ही सपोर्ट नहीं करता था। एक पिन आपकी VGA पोर्ट में लगेगी और दूसरी पिन आपकी लगेगी आपके मॉनिटर के अंदर। तो इसके अंदर इसकी टेक्नोलॉजी इस तरह से क्रिएट की गई है, मैं आपको समझाऊंगा फिजिकल स्ट्रक्चर के अंदर, नया स्टूडियो के अंदर। लेकिन अभी इतना समझो कि बिना इस केबल के थ्रू आपका कंप्यूटर नहीं चलेगा। अगर आपको VGA पोर्ट आपको देखना है आपके कंप्यूटर के अंदर, तो इस तरह से दूसरी की VGA किस तरह से काम करता है। एक पिन आपके कंप्यूटर के पीछे बैकग्राउंड पोर्ट में अगर आपका लैपटॉप होगा तो उसकी तो पहले से इनबिल्ट होता है, और दूसरी पिन होगी आपकी इस तरह से LCD या मॉनिटर के अंदर जो लगाया हुआ होगा यहाँ पर। तो इस तरह से इसको कनेक्ट किया जाता है यहाँ पर। ओके, ये चीज़ होती है यहाँ पर। तो एक भाग उसका मॉनिटर के अंदर फिट होगा, दूसरा पार्ट हमारा PC में होगा। लैपटॉप के अंदर क्या होता है कि VGA टेक्नोलॉजी यूज़ होती है, लेकिन इसके अंदर पहले से बोर्ड के ऊपर इसकी छोटी सी पिन जो होती है, लेकिन लैपटॉप में भी एक्स्ट्रा पिन्स होती है साइड के ऊपर। ओके, मैं आपको समझाऊंगा आगे जाके। तो ध्यान से देखिए कि ये VGA केबल जो होती है कम से कम 1.5 मीटर की होती है, या फिर बहुत 1 मीटर की होती है। ज़्यादा लंबा केबल होने के कारण जो सिग्नल्स होते हैं वो वीक हो जाते हैं। इस वजह से इस टेक्नोलॉजी को 15 पिन का ये केबल होता है यहाँ पर। ओके, काफ़ी बहुत चला इम्पोर्टेंट और बहुत ही अच्छी तरह से। तो वीडियो ग्राफिक्स एरे इज अ वीडियो डिस्प्ले कंट्रोलर एंड
कंप्लीटिंग यहाँ पर फैक्टोग्राफिक स्टैंडर्ड है यहाँ पर। तो यहाँ पर वीडियो ग्राफिक्स जो है वो वीडियो डिस्प्ले कंट्रोलर है। आप इससे आपका मेन जो सिस्टम जो है वो देखते हो, यहाँ पर आपका सिस्टम किस तरह से चल रहा है वो देख सकते हो, मॉनिटरिंग कर सकते हो ये वीडियो VGA पोर्ट के थ्रू। तो ये जो है वीडियो डिस्प्ले कंट्रोल, और इसके अंदर जो भी आप काम करते हो इसकी फैक्टर वगैरह जो ग्राफिक्स स्टैंडर्ड वगैरह जो होती है यहाँ पे एंटर होती है। उसके साथ फर्स्ट इंट्रोड्यूस किया था IBM कंपनी जो भी था 1987 के अंदर। अभी ग्राफिक्स स्टैंडर्ड बन चुका है यहाँ पर। ये ग्राफिक्स स्टैंडर्ड मतलब इसका काम ही यही होता है कि जो भी आप देखते हो, जो भी आप मूवमेंट करते हो माउस वगैरह, यही काम करता है, बताता है। IBM PS2 लाइन ऑफ कंट्रोल 1987 के अंदर इसको पहली बार लॉन्च किया गया था। यहाँ पर IBM कंपनी ने बनाकर मदरबोर्ड के अंदर काफ़ी अलग तरह की रिसर्च करके, तो मदरबोर्ड के ऊपर रिसर्च इसलिए की गई थी क्योंकि उसको और बेहतर तरीके से बनाया जाए, उसको और बेहतर तरह से पुरानी टेक्नोलॉजी अच्छी टेक्नोलॉजी एंटर की जाए। अभी भी आपको देख सकते हो कि ये देख सकते हो कि ये सेकंड जनरेशन के बाद ये सारी चीज़ें एंटर होने लगी यहाँ पर, वीडियो ग्राफिक्स एरा वगैरह। उसके साथ यूनिकॉर्न्स इन PC इंडस्ट्री विद इन 3 इयर्स। तो ये PC इंडस्ट्रीज के अंदर 3 साल तक काफ़ी बेहतर रहा। देख सकते कि पुराने टाइम की इस तरह के जो बोर्ड होते थे यहाँ पर, इस तरह का मॉनिटर होता था। तो उस टाइम के अंदर 1987 के अंदर कोई ग्राफिक्स यूज़ नहीं होता था, लेकिन इस तरह से देख सकते कमांड काफ़ी अच्छी तरह से बेहतर होते थे यहाँ पर। उसका डिस्प्ले जो होती थी, डिस्प्ले टेक्नोलॉजी काफ़ी बेहतर होने लगी, और कमांड प्रॉम्प्ट भी काफ़ी जो होती थी वो वर्कआउट करने के लिए बेहतर हमें सपोर्ट कर दी। ऐसा उस टाइम के अंदर हम जो पिक्चर देखते हैं ऐसा नहीं था। उस ज़माने में क्या होता था कि ये सिर्फ कमांड से हम फाइल बनाते थे, फाइल को सेंड करते थे, रिसीव करते थे। तो ये कमांड प्रॉम्प्ट सिस्टम है। ये जैसे देखिए वीडियो सिस्टम है यहाँ पर। तो यहाँ पर स्टैंडर्ड दिया गया, यहाँ पर जैसे देखिए पुराना टाइप का मॉनिटर है और आपके सामने कीबोर्ड है। तो इस तरह की पिक्चर बताने का कारण मेरा यही है कि आप ध्यान से देखो कि उस टाइम के किस तरह की ऑपरेटिंग सिस्टम थी और डिस्प्ले किस तरह से होती थी यहाँ पर, उसका मूवमेंट मतलब कि। तो ये जो है ये काफ़ी आज भी बहुत ही अच्छा यहाँ पर बना गया है। यहाँ पर हमारा 1987 से लेकर अभी भी ये चल रहा है यहाँ पर। तो ये जो ध्यान से देखोगे कि ये जो है ये द टर्म कैन नाउ रिफर टू द कंप्यूटर डिस्प्ले स्टैंडर्ड। अभी भी ये इसको लोग यूज़ करते हैं। और ये पुराने टाइप का जो PC जो होती है इस तरह की केबल होती थी। ओके, पुराने टाइप की जो केबल होती थी, पुराने टाइप की जो यहाँ पर कंप्यूटर होते थे, पुराने टाइप की जो यहाँ पर डिस्प्ले होती थी यहाँ पर। ओके, तो ये सामने आपके ये तो देख सकते हो कि जितने भी हमारे जो यहाँ पर कनेक्टर वगैरह जो होती है आपके सामने होते हैं यहाँ पर। तो दूसरे कनेक्शन जो होते हैं यहाँ पर यूज़ करते हैं, जैसे कि दूसरे कनेक्शन वगैरह जो VGA कंपेटेबल सिग्नल्स होते हैं यहाँ पर। तो दूसरे सिस्टम के अंदर भी आप VGA केबल सिग्नल्स यूज़ करते हो यहाँ पर, जैसे कि जैसे मिनी VGA BNC कनेक्टर। तो VGA केबल से पहले आप BNC कनेक्टर यूज़ करते थे यहाँ पर, BNC पैरेलल पोर्ट वगैरह। तो BNC कनेक्टर सिर्फ आपको 2 ही केबल मिलते हैं जो पुराने CRT मल्टी VGA कनेक्टर होते थे, इसको डिज़ाइन किया गया था। ओके, उसके बाद VGA केबल वगैरह जो इसको 15 पिनों का क्रिएट किया गया था, और ये सिर्फ ये कंप्यूटर में ही आपको दिखाई देंगे यहाँ पर। ओके, आज के टाइम के अंदर जो LCD LED जो है स्मार्ट TV, इसके अंदर भी VGA पोर्ट आने लगे हैं यहाँ पर। ओके, तो ध्यान से देखोगे कि हमारे जितने भी हमारे जो BNC कनेक्टर जो होते हैं यहाँ पर, BNC कनेक्टर मतलब पुराने टाइप के कनेक्टर होते थे। इससे भी पहले जो पुराने हमारी जो ब्लैक एंड वाइट TV चलती थी, जो यहाँ पर 1968 के अंदर, 1965 के अंदर, तो ये जो VGA कनेक्टर वगैरह जो है वो BNC कनेक्टर यूज़ होती थी यहाँ पर। इसके अलावा आप इस तरह से भी आप देख सकते हो कि 1 से 2 मॉनिटर भी कनेक्ट कर सकते हो, डिपेंड है आपके ऊपर किस तरह से सेलेक्ट करते हो यहाँ पर। ओके, तो ध्यान से देखिए कि जितने भी हमारे मॉनिटर्स जो होते हैं, मॉनिटर की टेक्नोलॉजीज होती है यहाँ पर, जितने भी हमारे यूजर्स होने वाले जो वर्कआउट करने वाले होती है, तो डिवाइस कंटिन्यू टू द मैन्युफैक्चर विद द VGA कनेक्टर। तो जो हमारे जो डिवाइसेस होती है वो कंटिन्यू मैन्युफैक्चर होते हैं यहाँ पर VGA कनेक्टर के साथ।
उसके अलावा जो नया जो डिजिटल मैन्युफैक्चर जो होता है DVI और HDMI, जो नए नए डिस्प्ले आए, नई नई टेक्नोलॉजी आई है, तो ये देख सकते कि जैसे कि DVI और HDMI और डिस्प्ले पोर्ट आपके सामने है। ओके, तो डिजिटल इंटरफेसेस जो होती है जैसे कि DVI, ये डिजिटल सपोर्ट करने वाले एनालॉग सिग्नल नहीं होते हैं यहाँ पर, ये डिजिटल सिग्नल्स होते हैं यहाँ पर। तो यहाँ पर जो डिस्प्ले पोर्ट होता है इंक्रीजिंग डिस्प्ले VGA पोर्ट, तो VGA पोर्ट से इससे भी काफ़ी अच्छी तरह से जो डिस्प्ले पोर्ट DVI और HDMI, ये 3 पोर्ट बेहतर अच्छी तरह से ग्राफिक्स हमें देते हैं यहाँ पर। ओके, तो VGA पोर्ट में भी थोड़ी सी प्रॉब्लम होती थी, अभी भी कुछ ये सपोर्ट नहीं करता है यहाँ पर। तो इसको और अच्छी तरह से बनाने के लिए मैनी मॉडर्न कंपोनेंट के अंदर और दूसरे डिवाइस के अंदर इसको यूज़ नहीं किया जाता है VGA सिस्टम को। तो ये VGA सिस्टम के साथ आप जैसे कि कुछ इस तरह से इसकी जगह पर आप HDMI DVI यूज़ करते हैं यहाँ पर, क्योंकि ग्राफिक्स की टेक्नोलॉजी काफ़ी हाई लेवल की बढ़ चुकी है और काम काफ़ी फ्रेम रेट बढ़ चुका है, FPS जिसको कहते हैं। तो आपको नॉर्मली जो कंप्यूटर आप काम करना चाहते हो तो आप यूज़ कर सकती हो। जैसे देखिए जितने भी है, जैसे कि VGA पोर्ट है, मतलब कि डिस्प्ले पोर्ट है, मतलब मॉनिटर के पोर्ट है, आप मिनी डिस्प्ले पोर्ट है, HDMI है, आप देख सकते हो कि ये DVI है, DVI2 वगैरह जो है आपके सामने, ये पोर्ट वगैरह है यहाँ पर। हर पोर्ट का काम यही है कि आपको बेहतर से बेहतर ग्राफिक्स वगैरह, डिज़ाइन वगैरह जो भी आप यूज़ कर रहे हैं, जो भी आप काम कर रहे हो, वो सभी डिस्प्ले आपके अंदर कम्प्लीटली दिखाई दे, इसलिए यहाँ पर ये चीज़ें पोर्ट एंटर की गई है यहाँ पर। ओके, तो पहले VGI के बाद DVI आया, DVI के बाद आया हमारा HDMI। तो VGA पोर्ट जो है वो हमारा एनालॉग सिग्नल पर काम करता है। एनालॉग सिग्नल क्या होता है, किस तरह का होता है, वो मैं नेक्स्ट कुछ वीडियो के अंदर समझाऊंगा। ओके, तो VGA पोर्ट कुछ इस तरह से दिखाई देता है, लिखा हुआ है VGA। ओके, और ऊपर जो मैंने माउस पॉइंट रखा हुआ है ये HDMI आज के टाइम के अंदर काफ़ी फेमस है। हो सकता है कि फ्यूचर में इससे भी काफ़ी अच्छा कोई पोर्ट आ सकता है यहाँ पर। ओके, तो HDMI पोर्ट जो है अभी यूज़ होता है यहाँ पर। HDMI का जो पोर्ट है वो डिजिटल सिग्नल पर काम करता है, डिस्प्ले पोर्ट भी डिजिटल सिग्नल पर काम करता है। यहाँ पर मिनी डिस्प्ले पोर्ट जो होता है वो भी डिजिटल सिग्नल पर काम करता है। DVI पोर्ट है वो भी डिजिटल सिग्नल पर काम करता है, लेकिन VGA पोर्ट सिर्फ एनालॉग सिग्नल पर काम करता है, ये ध्यान में रखना। तो VGA पोर्ट जो होता है वो DVI HDMI से कम परफॉर्मेंस देता है, लेकिन HDMI का, डिस्प्ले पोर्ट का, DVI का, इन सभी का परफॉर्मेंस VGA से बेहतर होता है, क्योंकि VGA अब पुराना हो चुका है। यहाँ पर देख सकते हो कि कुछ इस तरह के भी आप कनेक्टर यूज़ कर सकते हो यहाँ पर। ओके, तो काफ़ी ये अलग तरह का आप ये पीस सिग्नल यूज़ कर सकते हो यहाँ पर। ओके, तो 15 पिनों का ये जो आपके सामने ये देख सकते हो यहाँ पर। ओके, तो इसके पोर्ट वगैरह आपके सामने मैं आपको समझाऊंगा नेक्स्ट वीडियो के अंदर, इसका डिज़ाइनिंग वगैरह भी मैं आपको समझाऊंगा यहाँ पर। ओके, तो नेक्स्ट वीडियो में हम सीखेंगे इसका फिजिकल डिज़ाइन क्या होता है, किस तरह का होता है यहाँ पर, और फिजिकल डिज़ाइन में इसको 15 पिनों का क्यों किया गया है यहाँ पर जब ये पोर्ट एंटर किया गया था। तो फिजिकल डिज़ाइन उसका किस तरह से दिखा देता है, उसको VGA पोर्ट किस तरह से यूज़ करना होता है, वो भी मैं आपको समझाऊंगा। आप ध्यान से देखो कि VGA पोर्ट काफ़ी बेहतर तरीके से उसको किसी ने समझा नहीं है यूट्यूब की वीडियो के अंदर। एक्चुअली ये VGA पोर्ट काफ़ी बेहतर है और काफ़ी हाई लेवल का भी आपको परफॉर्मेंस दे सकता है यहाँ पर अगर आप ध्यान से इसको यूज़ करोगे तो। लेकिन पहले हम इसकी फिजिकल डिज़ाइन समझेंगे कि इसका रियली में आर्किटेक्चर किस तरह का है, इसका जो डिज़ाइनिंग के साथ इसका जो हर लॉकिंग सिस्टम किस तरह का है, ये सब कुछ समझाऊंगा कि ये होता है फिजिकल डिज़ाइन, फिजिकल काम करने वाला। तो फिजिकल जो होता है मतलब कि एक्चुअली में किस तरह से ये फिट होगा, इसका पिन किस तरह से फिट होगी, इसका पोर्ट किस तरह से फिट अप होगा, तक पता होना चाहिए कि फिजिकल डिज़ाइन उसका किस तरह से होता है। आपको पता चलेगा कि VGA पोर्ट क्या होता है, क्या कर सकता है। इसके अलावा और भी कौन से पोर्ट है यहाँ पर, डिस्प्ले पोर्ट कौन से है यहाँ पर वगैरह। तो ये डिस्प्ले पोर्ट है यहाँ पर हमारा, ये आउटपुट पोर्ट होता है, ये सिर्फ मदरबोर्ड से आउटपुट देने का काम करता है, यहाँ पर लेने का काम नहीं करता है यहाँ पर। ओके, तो ये जो सिर्फ
आपके मदरबोर्ड से सिग्नल जो भी बनते हैं वो वीजीए पोर्ट बनाकर आपको मॉनिटर को भेजना होता है। और ये भेजने का काम हमारा वीजीए जो केबल होता है, जैसे कि केबल्स होते हैं यहाँ पर अलग अलग तरह के केबल आपके सामने है, ये हमें इसके थ्रू हमें मॉनिटर के अंदर भेजना होता है। तो उसके पहले आपको फिजिकल डिज़ाइन आपको अच्छी तरह से पता होना चाहिए कि यहाँ पर और भी एक तो तब तक के थैंक्स फॉर वाचिंग। हम नेक्स्ट टाइम आगे कंटिन्यू किसी से फिजिकल डिज़ाइन को 10 के अंदर भी आपको देखना है, किसी से काम करना है, बहुत ही अलग तरह की जो फैसिलिटीज प्रोवाइड होती हैं यहाँ पर फिजिकल डिज़ाइन की। तो तब तक के थैंक्स फॉर वाचिंग। हम नेक्स्ट टाइम आगे कंटिन्यू व्हाट इज अ फिजिकल डिज़ाइन, किस तरह का होता है फिजिकल डिज़ाइन, ये भी समझाऊंगा। तो थैंक यू। विंडो 10 के अंदर कौन कौन सी फीचर्स होती है ये भी रखा हुआ है यहाँ पर। ओके, तो यहाँ पर आपकी विंडो 10 के अलावा कंट्रोल पैनल भी है। कंट्रोल पैनल के अंदर भी आपको जानकारी कंट्रोल पैनल क्या होता है। ओके, और आप इसी तरह की कंप्यूटर हार्डवेयर का कोर्स आपको ये इम्पोर्टेंट है, ये आप इसी की और कंप्यूटर नेटवर्क का भी कोर्स कंटिन्यू कर रहा हूँ यहाँ पर। ओके, तो जहाँ पर आपकी जिस फील्ड के अंदर आपको इन्फॉर्मेशन चाहिए, साथ ही मैंने जीमेल किस तरह से बनाना, जीमेल क्या है, जीमेल पोर्ट फॉरवर्डिंग, जीमेल सिस्टम, जीमेल आईडी के अंदर क्लोनिंग किस तरह से करी जाती है, यहाँ पर जीमेल के अंदर किस तरह से हम लेबल क्रिएट करते हैं, यहाँ पर ये भी सिखाया मैंने यहाँ पर। ओके, तो आगे जाके आप देख सकते हो कि और भी बहुत सारे यहाँ पर वीडियोस है विंडोज 10 के यहाँ पर। ओके, तो मैंने पेटीएम, मिंत्रा, याहू, ट्विटर क्या होती है, ट्विटर के कौन कौन सिक्योरिटी फीचर कौन कौन से, फेसबुक क्या है, फेसबुक के अंदर कौन कौन से फीचर्स वगैरह होते हैं यहाँ पर मैंने बताया यहाँ पर। तो यहाँ पर आपको देख सकते हैं कि और भी बहुत सारे आपको बेसिक कंप्यूटर यूजर पर क्लिक करना है यहाँ पर, बेसिक कंप्यूटर नॉलेज के ऊपर, क्योंकि ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है। और जब तक आपको कोई कंप्यूटर की नॉलेज नहीं तो आप बेसिक पे ही स्टार्ट कीजिए। ओके, तो ये इम्पोर्टेंट है आपके लिए। और कुछ में फ्रॉड कॉल वगैरह होते हैं, कुछ वेबसाइट, कुछ कमांड के अंदर क्या करना है, फायरवॉल किस तरह से यूज़ करना है, ये भी मैं बताया यहाँ पर। तो मैं आगे नेक्स्ट लेवल पर बताऊंगा। ओके, एंड्रॉइड का भी मैंने समझाया, एंड्रॉइड मोबाइल फ़ोन के अंदर क्या होती है किस तरह से। तो वीडियो पर जैसे क्लिक करो तो बहुत सारे आपको वीडियोस मिलेंगी, लेकिन मैं कहूँगा कि आप प्लेलिस्ट में जाकर ही हर तरह के यहाँ पर वीडियोस को कंटिन्यू करें। ओके, तो सभी वीडियोस भी होती है, पार्ट वाइज होती है। ओके, तो हर पार्ट के अंदर आपको अलग तरह की नॉलेज मिलेगी। ओके, और कोई भी क्वेश्चन होता है मुझे कर सकते हो। अभी ये जो मेरा नेम है वो पुराना नेम है क्योंकि मैंने रखा हुआ है, लेकिन जो रियल नेम है आपको इस तरह से सर्च करना है यूट्यूब की प्लेलिस्ट के अंदर, आपके मोबाइल के अंदर, और आपके कंप्यूटर के अंदर भी आप यूट्यूब चलाते हो तो इस तरह से आपको कंप्यूटर नॉलेज ट्रेनर यही नाम एंटर करना है। लेकिन मैं पुराना नाम इसलिए रखा हुआ है क्योंकि आपको पता चले कि ये दोनों चैनल एक ही है मेरी। ओके, तो थैंक्स फॉर वॉचिंग माय वीडियो। हैव नाइस डे। नेक्स्ट टाइम आई विल कंटिन्यू न्यू टॉपिक, मैं नए कंप्यूटर में कंटिन्यू करूँगा। ओके, तो थैंक यू।